इस होम थिएटर को प्रॉब्लम देखिए, ये क्या प्रॉब्लम है, इसमें क्या खराबी है इसमें, तो आप देखिए। तो मैंने यहाँ पर देखिए स्विच ऑन कर रहा हूँ। देखिए स्विच ऑन करने से देखिए हमिंग आ रहा है और एलईडी ग्रो करके चला जा रहा है। सीरीज देखिए फुल जल रहा है। तो इसमें शॉर्ट है, तो इसका क्या शॉर्ट है, कौन सी जगह पर शॉर्ट है, तो इसको खोल के हम देखते हैं। ठीक है, तो हम इसको घुमा लेते हैं। ठीक है, तो स्विच को मैं ऑफ कर दिया हूँ। तो पहले से मैं बेड कवर खोल रखा हूँ। देखिए, तो इसको मैं कैसे रिपेयरिंग करती हूँ आप देख लो। तो मैं फर्स्ट टाइम ये जो 23 आईसी है, इस तीनों को हम ओपन करके एक एक करके ओपन करके देखते हैं तो किस में आईसी शॉर्ट है। ठीक है, तो एक एक करके हम इसको ओपन करेंगे, आईसी को देखते रहिए। फर्स्ट टाइम ए करूंगा, ए वाला फर्स्ट टाइम ए, देखते रहिए आप। ओपन करूंगा, देखते रहिए अच्छे से। एक एक करके ओपन करूंगा मैं और शॉर्ट पकड़ा जाएगा, किसमें शॉर्ट है किसमें खराबी है। ठीक है, तो मैं इसको खोल लूंगी, देखते रहिए। खोल रहा हूँ, देखिए। देखिए मेरा नट बोल्ट खोलना हो गया है। देखिए मेरा नट बोल्ट खोलना हो गया है। ठीक है, तो हम इस आईसी को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे, देखते रहिए आप अच्छी तरह से। इस आईसी को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे, ओपन करके देखते हैं। मेरा ओपन हो गया है। उसके बाद हम बिजली दे के देखते हैं सही हुआ कि नहीं हुआ। सही नहीं हुआ है, अभी भी हमिंग आ रहा है। और देखिए सीरीज चल रहा है फुल, देखिए सीरीज चल रहा है, यहाँ पर हमिंग आ रहा है। देखिए अब सुन पा रहा है नहीं, देखते हैं। देखिए यहाँ पर गाँव आ जा रहा है, तो फिर ऑफ करूंगी। ठीक है, तो उसके बाद इस आईसी को चेंज करूंगा। ठीक है, अब देखते रहिए। इस आईसी को चेंज करूंगा मैं। মানুষের কাজটাই হচ্ছে মানুষের পরিচয়, বুঝেছিস? इस आईसी चेंज करूंगा।
বলছি কাকি তিওয়ারির দোকানে গিয়ে কিন্তু এক কাপ চা খাবো আর জীবনই কাটছে না কিন্তু এখন চল, প্রচুর কাজ পড়ে আছে। চল ভাই আজকে সকাল সকাল সরস্বতী পুজোর দিন নিনাকে দিয়ে প্রথমে শুরু করি চল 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 মালগুলোকে ঝটপট मेरा তুলে ফেলবি। सोल्डरिंग দোকানের মধ্যে निकालना हो गया है। সব কটা इसको জিনিস स्क्रू ভালো को করে मैं ধরতে হবে। দেখবি সব চকচক खोलूंगी, করে বিক্রি হয়ে যাবে। नट बोल्ट और देखते रहिए। अच्छे से देखते रहिए। देखिए मैं निकाल लिया हूँ ऐसी। उसके बाद फिर इलेक्ट्रिक दे के देखते हैं। अभी भी शॉर्ट है, अभी भी शॉर्ट है। उसके बाद ये निकालूंगा, ये आईसी, तीनों आईसी को मैं निकालूंगी। तो ये मेरा सोल्डरिंग खोलना हो गया है। उसके बाद इस आईसी को निकालेंगे हम। इस आईसी को निकालूंगा। देखिए इस आईसी निकालना हो गया है मेरा। देखिए आईसी निकालना हो गया है। ठीक है, उसके बाद हम इलेक्ट्रिक देखते देखते हैं और एक बार शॉर्ट नहीं है तो हम इस दोनों को फिर लगा देंगे। दोनों को फिर लगा देंगे। फिर लगा दिया है हम। ठीक है, दोनों को इसको चेंज करेंगे हम। या आईसी ये बेस में जो रहता है वो आईसी चेंज करेंगे हम। इसी पर शॉर्ट है, इसको हम चेंज कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे, नया लगाएंगे। देखिए ये बेस में जो ये चेंज कर रहा हूँ मैं, देखते रहिए। ये डालूंगी यहाँ पर। ठीक है, तो मेरा हो गया है। उसके बाद नट बोल्ट को लगा लेंगे। नट बोल्ट लगा लिया है। और एक हो गया है। और एक देखिए
दोनों को मैंने नट बोल्ट टाइट कर दिया है। उसके बाद सोल्डरिंग करूंगी। सोल्डरिंग मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ फटाफट। রাউন্ডটা ছিঁড়ে দেন ठीक है, मेरा सोल्डरिंग हो गया है। देखिए, उसके बाद फिर बिजली दे के देखते हैं। अब सही हो गया है। ठीक है, यूएसबी आ गया है। ठीक है, तो हो गया है। तो इसको हम फिटिंग करेंगे। ऐसे करके आप शॉर्ट को निकाल सकते हैं। कहाँ पर शॉर्ट है, किस जगह पर शॉर्ट है, किस आईसी पर शॉर्ट है, आप ऐसे करके निकाल सकते हैं। उसके बाद तो मेरा नट लगाना हो गया है। ठीक है, तो मैं टाइट कर दूंगी। उसके बाद इसको मैं हटा दूंगी। ठीक है, तो मेरा हो गया है। उसके बाद इसको मैं लगा लूंगी। देखिए, इसको मैं लगा लूंगी। ठीक है, 2 स्क्रू डाल दूंगी, एक यहाँ पर और एक नीचे पर। ठीक है, এইতে গেল খেতে हो गया है हमारा। और इसको घुमा लूंगी। देखिए, स्विच में ऑन कर रहा हूँ। देखिए, आ गया, सही आ गया है। सीढ़ी देखिए, स्विच नहीं जल रहा है। देखिए, उसके बाद हम यूएसबी लगाएंगे। ठीक है, ब्लूटूथ मोड में है, यूएसबी आ गया है। तो देखिए, ये मेरा कंप्लीट हो गया है, सब कुछ ओके है। तो शॉर्ट फाइंड कैसे करते हैं आप देख ही रहा होगा। तो ऐसे करके हम शॉर्ट रिफाइंड कर सकते हैं। कोई आईसी एक एक करके निकाल के हम शॉर्ट फाइंड करेंगे। ठीक है, तो जिस आईसी पर शॉर्ट है उस आईसी को चेंज कर देंगे। ठीक है, तो इसको हम साउंड देके देखते हैं सही हुआ कि नहीं। ठीक है, इससे सही हो गया है। तो अच्छे लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना मेरे और अच्छे वीडियो पाने के लिए। ओके, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो पर। तो थैंक यू।